नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त कैलाश मोड और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल स्टेटस कैलाश मोड। तो दोस्तों इस वीडियो के अंदर मैं मुकेश गुर्जर नाम की रिंगटोन वो लेकर आया हूँ। अगर आपका नाम मुकेश गुर्जर है तो आप इस वीडियो को एंड तक वॉच कीजिए, या फिर आपका नाम कुछ और है तो भी आप इस वीडियो को एंड तक वॉच कीजिए। आज हम इस वीडियो में अपने नाम की रिंगटोन बनाने के बारे में वो सीखेंगे। तो आपका नाम मुकेश गुर्जर है तो आप इस वीडियो को एंड तक बने रहे इस वीडियो के अंदर। और रिंगटोन को डाउनलोड कैसे करना है इसलिए मैंने वीडियो को बीच में बताया गया है कि कहाँ से रिंगटोन को डाउनलोड करना है, इसलिए वीडियो को आप पूरा देखिए। तो उस तरह एक रिंगटोन बनाने के लिए आपको सबसे पहले अपने फ़ोन के अंदर प्ले स्टोर को ओपन वो कर लेना, और प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद आपके सबसे पहले लिख देना है काइन मास्टर, जो मैंने ऑलरेडी लिखा हुआ है काइन मास्टर। काइन मास्टर लिख कर सर्च करने के बाद ऐसा ये एप्लीकेशन आ जाएगी। जो इस एप्लीकेशन को आपको अपने फ़ोन के अंदर डाउनलोड वो कर लेना। चलो मैंने मेरे फ़ोन के इसको डाउनलोड वो ऑलरेडी कर रखा है। मैं इसको ओपन करके आपको रिंगटोन को एडिट वो करता हूँ। तो चलिए दोस्तों, मैंने मेरे फ़ोन के इसको अपना वो कर लिया। ओपन करने के बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ जाएगा, क्योंकि मैंने ऑलरेडी प्रोजेक्ट वो तैयार कर रहा है। मैंने इसको चलाते हुए बहुत दिन हो गए, आप इसको यूज है वो कर सकते हो। तो सबसे पहले आपको प्लस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, फिर 3 वीडियो का साइज चुन लिया। चलो मैं 9:16 चुना वो लिया। फिर आपको वीडियो वाले ऑप्शन पर देना है, फिर आपको ये बैकग्राउंड है वो सिलेक्ट कर लेना। चलो मैं ये बैकग्राउंड है वो सिलेक्ट कर लिया। इस बैकग्राउंड को सिलेक्ट करने के बाद इस बैकग्राउंड की सीमा आपको 28 सेकंड के वो रख देने। चलो मैं इस बैकग्राउंड की सीमा वो 28 सेकंड की रख देता हूँ। चलो ये 28 सेकंड की। फिर राइट वाले ऑप्शन पर मैंने फिर क्लिक कर दिया, ये क्लिक कर दिया। अभी मैंने ऑडियो लूँगा, जो बैकग्राउंड म्यूजिक रहता है उसको ले लेता हूँ, कोई सा भी ये बैकग्राउंड म्यूजिक है वो सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो आपको जो अच्छा लगे वो सिलेक्ट वो कर सकते हो। चलो मैं चलो मैंने ये बैकग्राउंड सॉरी 2 सिलेक्ट हो गए। चलो ये बैकग्राउंड सिलेक्ट थोड़ा इसको थोड़ा इस यहाँ से खिसका लेता हूँ, और इस पर वापस क्लिक करके इसकी सीमा थोड़ी धीमे और रख देता हूँ, ताकि हमें सुनने में बहुत ही अच्छा लगे और रिंगटोन हमारी बहुत ही अच्छी एडिट होए। ये कर दिया मैंने। अभी मैं क्लिप लूँगा एक मुकेश गुर्जरा। ये क्लिप मैंने ले। इस क्लिप की आवाज़ है वो थोड़ी बढ़ा देता हूँ, 200 रख देता हूँ, और नीचे से पीछे वो 2 रख देता हूँ। सॉरी अभी इस मैं आवाज़ में 3 रख देता हूँ, बहुत ही अच्छा लगेगा। तीनों के अंदर बच्चे की आवाज़ से एकदम बोलेगा। अभी मैं इसकी डुप्लीकेट फाइलें बना लेता हूँ। डुप्लीकेट फाइलें बनाने के लिए आपको अपने 3 डॉट दिख रहे इस पर क्लिक करके डुप्लीकेट वो बना लेना है। चलो डुप्लीकेट है वो मैं बना लेता हूँ। तो दोस्तों रिंगटोन को एडिट मैं कर रहा हूँ, आप वीडियो में एंड तक उन्हें। अभी मैं आपको सुनाता हूँ। रिंगटोन मैंने एडिट वो कर लिया है, रिंगटोन किस तरह की बनी है। मुकेश गुर्जरा को किसी ने याद किया है, प्लीज फोन उठाओ। मुकेश गुर्जरा को किसी ने याद किया है, प्लीज फोन उठाओ। तो दोस्तों कैसे बने रिंगटोन, अगर आपको ये डाउनलोड करना है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन दी गई है, वहाँ से जाकर इसको डाउनलोड है वो कर लें। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, जब तक ले जय हिंद, वंदे मातरम।